हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ दो तरह का गार्लिक ब्रेड स्टिक। मार्केट से तो ऑर्डर करके सब मंगा लेते हैं, लेकिन घर पे भी बहुत ही अमेजिंग गार्लिक ब्रेड स्टिक बनती है। पर वही है, सबकी शिकायत कि सबके घर में अवन ओटीजी माइक्रोवेव नहीं होते हैं। तो पर कोई बात नहीं, मैं आज बनाऊंगी घर में रखे हुए बर्तन में, जैसे कि कुकर। ये तो सबके घर में अवेलेबल होता है। तो चलिए उसमें हम गार्लिक ब्रेड बनाते हैं। सबसे पहले लेंगे एक बाउल, उसमें हम डाल देंगे 1 कप गुनगुना पानी, साथ में ही 1 चम्मच शहद या शक्कर और 1.5 चम्मच एक्टिवेट ड्राई ईस्ट। इसे डालकर अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, जिससे कि यह एक्टिवेट हो जाए। करीब करीब इसको ढक कर के हम 5 से 6 मिनट तक रेस्ट करने देंगे, ताकि ईस्ट एक्टिवेट हो जाए। अब लेंगे एक बर्तन, उसमें डालेंगे 500 ग्राम मैदा, 1 छोटी चम्मच नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बीच में इस तरीके से गहरा बनाएंगे और उसमें एक्टिवेट वाला पानी डालकर मिक्स करेंगे, जिससे कि यह डो के फॉर्म में आ जाए। अब इनको हम प्लेटफॉर्म पर डालेंगे और उसके ऊपर डालेंगे 1 चम्मच तेल डाल करके नीट करना है लगभग 10 से 15 मिनट के लिए, जब तक यह एकदम स्मूथ और एकदम स्ट्रेची ना हो जाए। इसे एक हाथ से पकड़ना है और दूसरे हाथ से स्ट्रेच करना है और अच्छे से गूंथ लेना है, जिससे कि यह एकदम से सॉफ्ट हो जाए। करीब करीब 15 मिनट हो गए हैं। अब हमारा डो बिल्कुल रेडी है। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे 1 चम्मच तेल डाल करके इनको अच्छे से हम लगा लेंगे चारों तरफ से। आप वीडियो में देख सकते हैं, इसी तरह से करना है। अब इन्हें हम एक बाउल में रख करके इनके ऊपर से थोड़ा सा और तेल डाल देंगे और अच्छे से लगा देंगे। इनको ढक करके 1 से 2 घंटे के लिए गर्म जगह पर रख देंगे। अब लेंगे एक बाउल, उसमें हम डाल देते हैं 50 ग्राम के करीब मेल्टेड बटर और 2 बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। इनको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से गार्लिक बटर रेडी है। इधर हमारा डो भी एक्टिवेट हो गया है। इनको हम लेंगे और उसमें हम हाथ से पंच करेंगे, जिससे कि उसमें जो भी गैस हो बाहर निकल जाए। अब इन्हें हम प्लेटफॉर्म पर डालेंगे और एक बराबर 4 भाग में इनको हम बांट लेंगे। अब इसमें से हम एक पोर्शन उठाएंगे। अब इन्हें अच्छे से टाइट इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे। आप वीडियो में देख सकते हैं। आप चाहें तो हाथ पर या प्लेटफॉर्म पर हाथ से घुमाते हुए बना लें। इस तरीके से हल्के हाथ से हल्का सा ऊपर से टैप कर दें। हमारे चारों बॉल बनकर रेडी है। इन्हें आधे घंटे के लिए रेस्ट पर रख दें। लगभग आधे घंटे हो गए हैं। सूखे आटे से डस्टिंग करके हल्के हाथ से डो बॉल को दबा के फ्लैट करना है। ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, ज़्यादा प्रेशर लगाएंगे तो सारी हवा निकल जाएगी। इस तरीके से करने से सीट बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। हमारा सीट बनकर रेडी है। उनके ऊपर हाफ पोर्शन में हम गार्लिक बटर अप्लाई कर देंगे। इनको अच्छे से फैला लेंगे। इनके ऊपर से डालेंगे हम ऑर्गेनो सीजनिंग। इनको भी स्प्रिंकल कर लेंगे। अब हम एक किनारे को पकड़कर इनको हाफ सर्किल में फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद हम अंगुलियों से दबाते हुए गार्लिक ब्रेड को अच्छे से सील कर लेंगे। अब लेंगे हम एक प्लेट या कोई जाली वाला स्टैंड, उनके ऊपर हम बटर को हल्का सा अप्लाई करेंगे और उसके ऊपर से सीजनिंग को हल्का हल्का स्प्रिंकल कर देंगे। उसके बाद हम गार्लिक ब्रेड को रख करके चक्कू की सहायता से बीच बीच में हम थोड़ी थोड़ी दूरी पर कट लगा देंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। बिल्कुल यह गार्लिक ब्रेड का शेप ले लिया है। इधर हमारा कुकर भी अच्छा गर्म हो गया है। अब हम गार्लिक ब्रेड को केयरफुली कुकर के अंदर हम रख देंगे और ऊपर से ढक्कन को लगा देंगे। ढक्कन से सीटी और रबड़ को निकाल कर लगाएंगे। करीब करीब लो टू मीडियम फ्लेम पर इनको हम 10 से 15 मिनट तक बेक करेंगे। करीब करीब 15 मिनट हो गए हैं। अब ढक्कन हटाकर हम देख लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा यह गार्लिक ब्रेड बनकर तैयार हुआ है। हम आराम से चिमटे की मदद से निकालेंगे, ध्यानपूर्वक, नहीं तो हाथ जलने का बहुत ही डर रहता है। इसके बाद हम डालेंगे दूसरा चीज़ गार्लिक ब्रेड। इनका हम वीडियो शूट नहीं किए हैं चीज़ डालते हुए, वीडियो बहुत लंबी हो जाती। बिल्कुल गार्लिक ब्रेड की तरह हमने सब कुछ डाला है, बस उसमें चीज़ को
डाल करके फोल्ड कर दिए। इनको भी 15 मिनट तक बेक करेंगे। तब तक हम गार्लिक ब्रेड को देख लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा यह गार्लिक ब्रेड बिल्कुल सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही टेस्टी बना है। इधर बातों बातों में ही हमारा चीज़ गार्लिक ब्रेड भी बनकर रेडी हो गया है। कितना अच्छा कलर आया है। अब इनके ऊपर से हम थोड़ा सा हरी धनिया से गार्निश कर देंगे। इस तरीके से आप घर पे ही कुकर में चीज़ गार्लिक हो या गार्लिक बटर हो, आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और फ्रेंड सर्किल में शेयर ज़रूर करें। तब तक के लिए बाय।